नमस्कार। मेरा टॉपिक मात्र 3 खुराक में बलगम वाली खांसी समाप्त। और जो खुराक खाएगा उसके दांत जरूर मुख में होना चाहिए। ये नहीं कि बत्ती सी साफ हो और उसको खिलाओ तो चब कैसे पाएगा। तो इसलिए दांत वाले ही आदमी को फ़ायदा करेगी दवाई। वीडियो बहुत घाम में गर्मी में बनाने में बहुत मेहनत लगती है, इसलिए वीडियो को भैया पूरा देखें और शेयर ज़रूर करें अपने हिती प्रेमी दोस्तों के लिए, और लाइक ज़रूर करें। लाइक करने के बाद सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन घंटी को प्रेस ज़रूर करें, क्योंकि ऐसे टॉपिक मैं बनाने के लिए मेरा मनोबल बढ़ जाएगा और आप लोगों के लिए एक से एक बढ़कर मैं कोई न कोई फार्मूला आपको ज़रूर देता रहूँगा। मैं हंसराम शर्मा, धन्यवाद। ये तो मामा खड़े हैं, आप इनसे मिलाते हैं। राम राम मामा। राम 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 राम। कैसे खड़े हो? कैसे क्या खड़े, मैं लोगों का थोड़ा सा स्वार्थ करना चाहता हूँ। कैसा स्वार्थ है? ऐसे आदमी को जैसे खांसी हो जाती है हाँ। और बलगम मुंह भर भर के थूकता है, हाँ। तो घर वाले भी घृणा करते हैं। हाँ। ऐसे देखो बुढ़ा पड़ा हुआ है, हाँ। इसको दवाई भी खिलाते हैं सब कुछ, लेकिन फायदा नहीं होता है। अच्छा। तो उसके हमारे मैंने सोचा है कि चलो बड़े बूढ़े लोग अपने बुजुर्ग लोग हैं, हाँ। उनका थोड़ा बहुत स्वार्थ तो भी होना चाहिए। और क्या, तो घर वाले भी उनसे प्रेम करेंगे और वो भी चैन की नींद सोएंगे, न खांसी न खुर्रा, एकदम स्वस्थ रहेंगे। तो इसलिए कोई क्या दवा के खोज कर ली क्या? हाँ, मैंने अच्छा। खांसी की ऐसी दवाई की शोध किया है कि अपने ऊपर चला के मैंने कहा है रियल जो इस्तेमाल करके हैं। हाँ, अपने आप मैंने यही सोचा है कि देखो मैंने रियल अपने आप इस्तेमाल की है। पहले इस्तेमाल किया फिर विश्वास किया। हाँ। तभी आप लोगों को दवा बता रहे हैं। हाँ हाँ, बहुत बढ़िया, बस यही धन्यवाद। बात है। मेरा भी कहना है कि मात्र हाँ। 3 खुराक खाओ, मात्र बगैर पानी की। बगैर पानी के खाओ, कोई पानी नहीं, कोई झंझट नहीं। हाँ। और खा के फिर विश्वास करो। अगर खांसी बलगम में अगर आराम हो, अगर ज़्यादा से ज़्यादा अगर खांसी है तो 6 खुराकें लेनी है। 6 खुराकें लेनी है, 6 खुराकें मात्र लेनी है। खांसी एकदम जड़ से समाप्त हो जाएगी, वो भी कोई नुकसान नहीं, कोई नुकसान नहीं। आओ मैं दिखाता हूँ। चलो भाई, देखते हैं क्या है क्या नहीं है। ऐसी कौन सी दवा है जो मामा ने खोज कर दी है रातों रात में। ये तो मैं दिखाता हूँ। देखो ये पूरी कटरी है। देखो ये आक का झाड़ है, इसको जंगली आक बोलते हैं। ये देखो आप। हाँ, और ये है वो जड़ी बूटी जो इन्होंने खोज किया है। देखो ये है पेड़, कतई चमकीला, एकदम पीला हरा। हाँ। देखो तो क्या देखो ये पेड़ है, इसको हाथ लगाने से भी इसमें कांटा लग जाता है। और यही तो जड़ी बूटी की पहचान होती है, जिसमें कांटे लगे वही जड़ी बूटी है, सबसे ज्यादा महंगी वाली। तो इसके कांटे छूने से बहुत आग पड़ती है जहाँ कहीं लग गया। तो हम इसको अब उखाड़ेंगे। इस देखो ऐसे डंडा से उखाड़ेंगे। अब इसमें देखो कौन सी चीज़ यूज करते हैं जिससे खांसी खत्म हो जाती है। मैंने पौधा दिखाया, अब देखो इसको मैं निकालता हूँ आराम से। निकल जाओ निकल जाओ। दवाई खा के मैं अब खुद बताऊंगा। अगर किसी को विश्वास नहीं है तो मैं खा के बताऊंगा। और बड़े बड़े डॉक्टर इंजेक्शन लगाते हैं, कोई इतनी गोली देते हैं, सुबह को खाओ ऐसे पूरा नाश्ता हो जाता है। जो हमारे बुजुर्ग लोग हैं वो दवाई देख के ही कहते हैं हे भगवान, कब हमारा दवाई से पीछा छूटेगा। अब छूटेगा पीछा। ये हंसराम शर्मा चैनल पर कमेंट में लिखो, अगर हमसे मिलो मैं तुमको ये दवाई का घर पे रखता नहीं। कटरी में मेरे साथ आओ, देखो पूरा यहाँ से यहाँ तक पूरा है, देख लो पूरी कटरी में। बहुत बड़ी कटरी है, यहाँ बहुत सारी जड़ी बूटियाँ मिलती हैं। बहुत सारी जड़ी बूटियाँ हैं। मैंने यूट्यूब पर बनाया कॉमेडी और भजन, लेकिन मैंने सोचा कि चलो किसी का भला हो जाए तो भला होता है, तो होने दो, मुझे कोई हानि नहीं। मैं इसको उखाड़ता हूँ। बहुत मेहनत लगती है। अब इसको मैं उखाड़ूंगा जरूर, उखाड़ के तोड़
हाथ से तोड़ दिया, पर लात से तोड़ना नहीं चाहिए क्योंकि ये जड़ी है। हम बता रहे हैं आप लोगों हाँ, को। आप लोगों को मैं बता रहा हूँ। देखो पूरा पेड़ मैंने उठा लिया। आओ मैं इस दवाई को यूज करके दिखाता हूँ। आओ मेरे साथ, मैं दिखाता हूँ। कैसे खानी चाहिए, रोटी खा के खानी चाहिए, खाना खा के आना और फिर दवाई को यूज करना। ये मिल गया यहाँ मैदान। कैमरा वाले इधर बढ़ाओ कैमरा, देखो नज़दीक बढ़ाओ। देखो चावल निकला है इसमें से, ये देखो चावल है। यही तो जड़ी बूटी है, यही चावल है। इसको कम से कम 1 रुपए के बराबर का वजन निकालो और खाओ। देखो मैं खा के दिखाता हूँ। ये चावल है, मैं खा के दिखाता हूँ। खाने में बहुत टेस्ट है। पहले खाओगे तो थोड़ा मुंह करवाएगा, बाद में टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। थोड़ा थोड़ा खाओ, एकदम बहुत अच्छा लगेगा। यही है खांसी की दवाई, खाओ। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना भैया। जो भी कोई आपके हितु रिश्तेदार में अगर खांसी से कोई पीड़ित है तो आके, अगर ये तो हर जगह मिल जाता है, उसको खाना खिला के और 1 खुराक डेली खिलाओ 3 दिन। 4 खुराकें नहीं, 1 खुराक 1 दिन, बस 3 दिन में खांसी ख़त्म। अगर ख़त्म नहीं होती है तो 6 खुराकें खिलाओ, 6 दिन में खांसी ख़त्म। और आराम की ताली बजाओ, बच्चे भी खुश, आपकी बहू भी खुश, नाती भी खुश, लड़का भी खुश, आराम से। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। राम राम।